खांसी या जुकाम हो घर पे ही हम दवाई बना सकते हैं, चाहे बड़े हो छोटे सबके लिए काम करता है। तो उसके लिए हमें चाहिए अजवाइन और थोड़ी सी लहसुन, और इस लहसुन को हम कुचल लेंगे और एक कटोरी में डाल लेंगे। उसमें थोड़ी सी हम सरसों तेल डाल लेंगे और गैस पर रख देंगे पकने के लिए। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम पकाएंगे अच्छे से, और पक जाएगा तो हम इसे, देखिए पक रहा है, तो पक जाएगा तो गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। फिर इसे हम एक छन्नी लेकर डब्बे में छान के रख लेंगे। चाहे बड़े बच्चे किसी का भी हो, इसे इस तरीका से हम लेप लगा देंगे।